बेटी, ये देखो तुम्हारे लिए मैं दूसरी मम्मी ले आया। बेटी को अच्छे से रखना, मैं अभी बाजार से सब्जी लेके आ रहा हूँ। हट यहाँ से। हम तेरी मम्मी नहीं, तेरी मम्मी मर चुकी है। चल के खड़ी हो, पहले चल के काम कर, तभी तुम्हें खाना मिलेगा, वरना खाना नहीं मिलेगा। ले झाड़ू लगा चल के पहले। अरे बेटी क्या हुआ? पापा मुझे ये वाली मम्मी